अरे दक्षु, यहाँ क्या कर रहे हो? क्या देख रहे हो बेटा? मम्मा, पहले हमारे घर में तीन चार बर्ड्स आती थी, एक ही आज तक नहीं आती। पर क्यों मम्मा? हाँ बेटा, बात तो तुमने सही कही। पहले कितनी सारी बर्ड्स आती थी ना, आजकल दिखाई नहीं पड़ती हैं वो। आपको पता है, जब मैं छोटी थी तो हमारे घर में बहुत सारी बर्ड्स आती थी और वो पूरे ग्रुप में आती थी और कई बार तो वो हमारे घर में घोंसला बना के अंडे भी देती थी। लेकिन अब तो बर्ड्स दिखाई नहीं पड़ती। बर्ड्स दिखनी कितनी कम हो गई हैं और आजकल तो जो 2-3 बर्ड्स दिखाई पड़ती थी वो भी नहीं दिखती हैं। आपको पता है, हमें बर्ड्स को बचाने के लिए टेक्नोलॉजी का कम से कम यूज़ करना चाहिए। मम्मा, टेक्नोलॉजी क्या होता है? टेक्नोलॉजी जैसे बेटा, हमें मोबाइल का यूज़ कम से कम करना चाहिए क्योंकि उससे निकलने वाली हार्मफुल रेजेस से बर्ड्स को नुकसान होता है। और आजकल आपको पता है कितनी गर्मी पड़ रही है, तो बेचारी बर्ड्स को अपना खाना और पानी ढूंढने के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है। इसलिए वो कहीं दूर निकल गई होंगी पानी के लिए, इसीलिए आजकल वो यहाँ दिखाई नहीं पड़ती। हम और कुछ नहीं तो कम से कम ये तो कर ही सकते हैं कि बर्ड के लिए डेली गर्मियों में, इनफैक्ट हर मौसम में खाना और पानी अपनी बालकनी में रखें ताकि वो खाना और पानी देख के हमारे आसपास रहें और आप भी फिर उनको देख के एंजॉय कर सकते हो, मज़े कर सकते हो, है ना? तो हम लोग आज से डेली बर्ड्स के लिए खाना और पानी रखेंगे। तो चलो चलते हैं।